यू गाइस, क्या बेहतरीन की ऑडियंस है लोग। सबसे पहला थैंक यू मैं स्वप्निल जी को करना चाहूँगा, जिन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं आप लोगों के सामने आके परफॉर्म कर सकूँ। दूसरी बात ये कि बहुत डर लग रहा है अभी, जैसे 20-30 लोग सुनते थे मुझे हमेशा, अभी बहुत सारे लोग बैठे हुए। और चौथी चीज़ ये कि पूरा जो मेरा ये 8 मिनट का सेशन है, जिसमें 3-4 कविताएं हैं, वो मैं आज की थीम मतलब अपने मम्मी पापा को ही समर्पित करूंगा। बहुत अच्छा जेस्चर था जब सारे पेरेंट्स ने यहाँ पे दीप प्रज्वलन किया। सो शुरू करते हैं। पहला पोएम है घर। घर मतलब जो हम सबका होता है, लेकिन कई तो घर से बहुत दूर रहते हैं, जैसे मैं, तो हमें बहुत याद आती है घर पे मम्मी की। तो ये एक छोटा सा डायलॉग है। आप सोचो कि एक बच्चा अपनी मम्मी से जो हॉस्टल में रह रहा है या कोई नौकरी कर रहा है, वो ऐसे बात कर रहा है। शुरू करते हैं। घर। एक मेड ढूंढना। खेतों के जो रास्ते होते हैं ना, उन्हें मेड कहते हैं। एक मेड ढूंढना खेतों के बीच और देखना कि वो टेढ़ी हो। चलना तुम वो मेड़ पकड़कर, वापस आने में भले ही देरी हो। उस राह को नजर से हटने मत देना, माँ वो राह शायद मेरी हो। सुखाना अब की धूप में एक कैरी मेरे नाम की भी। कैरी मतलब कच्चे आम जिनका अचार बनता है। सुखाना अब की धूप में एक कैरी मेरे नाम की भी। देखना कि पापड़ों में भी गिनती मेरी हो। एक नाम वाला थाल है मेरा, जरा धो पोंछ के रखना उसे। और रोटियां भी बढ़ाई लेना, शायद आखिरी वाली मेरी हो। सजाना घर को वैसे ही माँ, सजता जैसे त्योहारों में है। फूलों की होली करना, दियों से दिवाली बना देना। बस देखना कि दियों में जलते बातियों में से एक जलती बाती मेरी हो। खोल देना सारी खिड़कियां, राह पे बस रखना नजर। राह से उसको हटने मत देना, वो राह शायद मेरी हो। आप लोग बीच में वाह वाह करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, अगर समझ में आए तो। वाह वाह। बिछाना बर्फ सी चादरें और महका देना पूरा समा। ढूंढना मुझको फिजा में एक एक झोंका खुल के फांकना। खोल के बाहें तुम हर आहट को बटोरना। देखना कि उन आहटों में एक आहट शायद मेरी हो। माँ बचपन मेरा संजो के रखना, बचा के रखना वो घड़ी। और देखना कि हर पहर की फेरी में ना देरी हो। हर पहर के हर क्षण को देखता तो यूं मैं भी हूँ। देखना तुम भी राह को मेरी, वो राह शायद मेरी हो। शुक्रिया। अगली पोएम भी मेरी माँ के ऊपर है। वो भी सेम थीम है कि बहुत दूरों में बहुत याद करता हूँ मम्मी को, तो उससे बुरी बारे में लिखता था ज्यादा। इस पोएम का नाम है थपकी। थपकी समझते हैं? थपकी मतलब जो लोरी के साथ मम्मी दे के सुला देती थी। उसके लिए लिखा है कि ये शहर भी अलग है, ये शहर भी अलग है, कुछ पहर भी अलग है। रातें भी अजनबी सी हैं, यहाँ की सहर भी अलग है। तेरी आंखों का नूर हूं मैं, तुम्हारी हर बात का हूर हूं मैं। तेरी आंखों का नूर हूं मैं माँ, तुम्हारी हर बातों का हूर हूं मैं। तुम आंचल की ठंडी छांव जैसी, मैं तुमसे कितना दूर हूं। तुम एक आंचल की ठंडी छाव जैसी माँ, तुमसे कितना दूर हूं मैं। सुबह जब मेरी आंखें खुलती हैं ना, मेरी आंखें तुमसे मिलती जुलती हैं, तो सुबह उठकर ये तुम्हें तलाशती हैं। तुम दूर हो ना, तो यादों से तुम्हें तराशती हैं। माँ हर क्षण जीवन घड़ी में तुम्हें सोच के ही आगे बढ़ता हूँ शायद। सोचता हूँ कि माँ होती तो क्या करती हूँ, और फिर वही करता हूँ शायद। आगे। बचपन में बुखार बड़ा प्यारा था मुझे, पास सुलाकर कैसे थपथपाती थी तुम। जरा सा खांसता था मैं और कैसे झटपटाती थी तुम। माँ मुझे वो बुखार फिर से चाहिए, जब बस सर थपथपा के सब कुछ ठीक करती थी तुम। रातों में उठकर मुझे फिर से खानी है जो फ्रिज में सेवइयां रख देती थी तुम। माँ मैं लिखता हूँ माँ, और लिखते लिखते देखो कहाँ आ गया हूँ। तुम बहुत दूर हो माँ, मैं जहां आ गया हूं। बहुत शुक्रिया।
अब आते हैं प्यार के ऊपर। प्यार मोहब्बत, वाह। 3 टॉपिक है मेरे हाथ पे लिखे हुए, मम्मी पापा, अगला है प्यार, आखिरी डिप्रेशन। क्योंकि कोई भी पोएट्री दुख के बिना कंप्लीट नहीं होती है दोस्तों, दुकान नहीं चलेगी। ख्वाब, ख्वाब मतलब सपना, जो इमेजिनेशन, मेरी जिंदगी का प्यार। शुरू करते हैं। ख्वाब। रिमझिम रिमझिम बारिश में, बूंदों की और बादल की साजिश में, जब कभी कभी इनके साथ खनक जाती हो तुम, और जब कभी कभी बूंदे बरसती है ना, तुम गिरती बूंदों में बरस जाती हो तुम। ये क्या है तुम्हारा मेरा मुझे नहीं पता, नहीं पता कि इसे लोग क्या क्या कहते हैं, नहीं पता कि मुस्कुराहट की वजह जब मिल जाए तब लोग इसे क्या क्या कहते हैं, नहीं पता कि बरसों का मुरझाया जब दोबारा से कोई खिल जाए तो लोग इसे क्या क्या कहते हैं, नहीं पता ना समझ है इतनी कि ये लोग क्या क्या कहते हैं। मेरे लिए तो हर ध्वनि हर स्वर में नजर आती हो तुम, और जब बूंदे बरसती है ना, तुम गिरती बूंदों के साथ बरस जाती हो तुम। अब थोड़ा इमेजिनेशन कि नरगिसी सी आंखें होंगी, रुखसार पे भी जुल्फों के करवट पड़े होंगे, नूर कहते हैं तुझे जिसके तुम पे ठिकाने पड़े होंगे। मैं आवारा था और खुद को लिए खुद को खोजता था, कुछ दिखाता था पर कहाँ कुछ सोचता था। अब हर लफ्ज हर पहर हर बार जहन से लिखता हूँ, क्योंकि कभी कभी उन लफ्जों पे बस यूं ही मुस्कुरा जाती हो तुम, और जब बूंदे बरसती है ना, तो उन गिरती बूंदों में छलक जाती हो तुम। मैंने जहर देखा है देखो, क्या बात, मैंने जहर देखा है देखे और कई दफे मरा भी हूं, नजर नहीं मिलाऊंगा जो खुद से अगर झूठा भी हूं। अब वक्त है और लफ्ज जो शायद जायज हो, तैयार हूं तो हो अगर आजमाइश हो, है डर नहीं कि अब हर पहलू हर मंजर में यहीं साथ ही नजर आती हो तुम, और जब बूंदे बरसती है ना, तुम गिरती बूंदों में छलक जाती हो। सो द लास्ट वन, मेरे को भाई ने बोला था थोड़ा सा शॉर्ट करने का, तो मैं तुरंत आता हूँ डिप्रेशन पे। मेरा फेवरेट टॉपिक डिप्रेशन। अब साथ ये एक मोनोलॉग है, खुली शायरी जिसको कहते हैं, सुनिए, हो सकता है आपको अच्छी लगे तो मुझे बता दीजिए। इसका नाम है अंधेरा। बहुत जर्द है सुबह, जर्द समझते हैं सोना की जो पीली चमक हुई है, सूरज की जो पीली चमक हुई जो चुप जाती है आंखों में कभी कभी। बहुत जर्द है सुबह, थोड़ा धीमा कर दो इसे, आंखों में चुप रही है ये चमकीली रोशनी, थोड़ा कम कर दो इसे। बहुत जर्द है सुबह, थोड़ा धीमा कर दो इसे। रोशनी से पर्दा नहीं है कोई, मुझे रोशनी से पर्दा नहीं है कोई, ना ही उम्मीद से मुंह फेरा है, पर अंधेरे की आदत सी हो गई है शायद मेरी नजरों को। न जाने कब से नई सुबह नहीं देखी है, बस ढलती रातों के साथ सवार होते रहे हैं बेनाम कश्तियों पर। ना उन कश्तियों पर चढ़ते वक्त खबर थी कि कहाँ जाना है, ना उतरते वक्त खबर रही कि कदम कहाँ आ रुके हैं। भाई बहुत सर्द है सुबह, थोड़ा धीमा कर दो इसे, आंखों में चुप रही है चमकीली रोशनी, थोड़ा कम कर दो इसे यार। ऐसा नहीं है कि लोगों की आदत खत्म हो गई है, मुझे मिलना बात करना अभी भी पसंद है, बस अकेलेपन का साथ शायद मन को भा गया है। खुद की आवाज सुनने की आदत शायद दूसरों की आवाज को दबा दे रही है। मेरे घर के पास ही चौराहे पे आज भी टोलियां बैठती हैं, यारों दोस्तों की महफिलें सज जाती हैं। हाँ, एक फर्क है पहले और अब में। पहले मैं उन टोलियों में खुद शामिल होता था, अब मेरी नजरें दूर से ही बस हाजिरी लगा दिया करती हैं। बहुत जर्द है सुबह, थोड़ा कम कर दो इसे, आंखों में चुभ रही है चमकीली रोशनी, थोड़ा कम कर दो इसे प्लीज। कभी कभी बस मन करता है
कभी कभी बस मन करता है कि खुद को खोल दूं आंखें और ले लूं सारी रोशनी अंदर। एक अंधेरा जमा बैठा है जैसे सीने में मेरे, सब साफ कर दूं रोशनी से, पर हालात ही कुछ ऐसे हैं कि कुछ कर नहीं सकता। अंधेरे से कुछ अपना सा बन गया है, रगों में लहू के साथ अब मेरा गम रम गया है। दोबारा रोशनी से कैसे साथ बनाऊं, जो दर्द रोशनी ने दिए वो किसको किस रोशनी में दिखाऊं। बहुत दर्द है सुबह, थोड़ा धीमा कर दो इसे, आंखों में चुप रही है ये चमकीली रोशनी, थोड़ा कम कर दो इसे। गाइस, दिस वाज विस्फोटक सामग्री फॉर यू। अगर आप लोग मेरी कविता है, आप मेरे को इंस्टाग्राम, फेसबुक, फलाना धमाका कई जगह देख सकते हैं। शिवाली सा हूं, मुझे भर दो, मैं निकल रहा हूं, मेरी इस रवानगी में जो हो पाए वो कर दो।